कश्मीर के नौगाम सेक्टर में पिछले 7 दिन से बर्फीले तूफान में दबे सांबा जिले के बडला दियोनिया सरना के रहने वाले डोगरा रेजिमेंट के जवान कौशल सिंह पुत्र चन्नी सिंह ने शहादत का जाम पी लिया और देश की रक्षा करते हुए बर्फीले तूफान में अपनी जान गंवा दी। रविवार शाम 6 बजे के करीब कौशल सिंह का पार्थिव शरीर सेना द्वारा उनके घर में पहुंचा दिया गया था। आज उनका उत्तर वाहिनी में पूरे सैन्य सम्मान के साथ अंतिम संस्कार कर दिया गया। शहीद के शव को लेकर जैसे ही सेना की गाड़ी उनके घर के बाहर पहुंची तो पहले से ही बड़ी संख्या में वहां पर मौजूद गांववासियों के सब्र का बांध टूट पड़ा और हर कोई रोने लगा। सड़क से 300 मीटर की दूरी पर घर में जब सेना के जवान कौशल का तिरंगे से लिपटे ताबूत में रखा शव लेकर पहुंचे तो महिलाएं बेतहाशा रोने लगीं। हर तरफ रोने की आवाज़ के बीच शहीद कौशल सिंह की माता और बहन बेहोश हो गईं, जिन्हें हर किसी के लिए संभालना मुश्किल था। एक्सीडेंट हुआ है ये 11 दिसंबर 2017 का है, जिसमें सिपाही कौशल सिंह और उसके साथ एक और जवान जो कि हंडवारा सेक्टर में तैनात थे, वो एक पोस्ट से दूसरी पोस्ट पर जा रहे थे। उसी समय जो है बर्फ़ का अवलांच आया और उस एवलांच में उनको साथ में लेके 300-400 फीट नीचे चला गया। उसके बाद 16 दिसंबर को बड़ी मशक्क़त के बाद, क्योंकि वहाँ पे इतनी बर्फ़ थी और सामने पाकिस्तान की पोस्ट भी थी, उन सब को नज़रों को देखते हुए बहुत दिन रात लगा के और उसकी एक जवान की बॉडी रिट्रीव हो गई है जो कि सिपाही कौशल सिंह है, और दूसरे जवान की अभी बॉडी रिट्रीव नहीं हुई है। और उसके बाद सिपाही कौशल सिंह को बाय हेलीकॉप्टर श्रीनगर से कल सांबा लाया गया, सांबा हेलीपैड पे। सांबा हेलीपैड से उसको उसके नेटिव गांव जो कि बदला देवना पोस्ट ऑफिस सरना है, वहां पर उसके परिवारजनों को उसकी बॉडी हैंड ओवर कर दी गई है। साड़ा जेह्ड़ा बच्चा है देश वास्ते शहीद होई है ना, ते असें पूरी फैमिली गी इंदे पर गर्व है कि इन्हें देश वास्ते जान दी है। और इनके डैडी भी फौजी है, एक्समैन है, वो भी देश की लड़ाइयाँ लड़ियाँ। तो ये 11 तरीक मिसिंग हुई है, तो परसों गै इंदा मतलब चाक आउट होए ना, और कल दी डेड बॉडी पुज्जी है। तो लिहाजा अज इंदा संस्कार कराने बड़े दुख कन्नै, बड़े शौक कन्नै, पूरा परिवार, रिश्तेदार, सारे लोग। उल्लेखनीय है कि कश्मीर में 12 दिसंबर को जोरदार हिमस्खलन में कुपवाड़ा जिले के नौगाम सेक्टर में डोगरा रेजिमेंट के कौशल सिंह और एक अन्य जवान हिमस्खलन के बाद लापता हो गए थे। ब्यूरो रिपोर्ट, अर्ली टाइम्स।